कफ के ऊपर बात चल रही थी और आज मैं 20th रेमेडी कफ की आपके सामने बयान करता हूँ। आज की रेमेडी भी एक नसूड़ है। लास्ट टाइम भी मैंने नसूड़ बताया था जो ट्यूबरकुलोनम था, और आज है बेसिलिनम। बेसिलिनम बेसिकली टीबी में इस्तेमाल होने वाली एक मेडिसिन है, और जिनको ट्यूबुलर प्रॉब्लम रहती है ब्रोंकल, और साथ में पर्पुलेंट या डस्टी कलर का म्यूकस निकलता है, और एक्सपेक्टोरेंट्स उनके हार्ड नहीं होते, कास्टिकम की तरह निकल जाते हैं आसानी से, मगर कफ रहती है, कफ ड्राई हार्ड रहती है, और रात को वो उठा भी सकती है और नहीं भी उठाती। दोनों सूरतों में रात को होती है, सुबह उठ के लाजमी होती है वो कफ। तो इसको अस्थमा के अंदर, डैम्प वेदर के अस्थमा के अंदर, एलर्जी के अंदर, स्किन डिजीज़ के अंदर, और साथ में कफ हो, ये इंडिकेशन हो तो आप इसको यूज़ कीजिए। ट्यूबरकुलोनम की 200 की 15 दिनों में 1 डोज लें तो इंशाल्लाह ये आपकी रिकरेंट कफ ठीक हो जाएगी।